कि हल्दी दूध की जो रियल ट्रेडिशनल रेसिपी है वो कई घरों से निकल चुकी है। ट्रेडिशनल रेसिपी मिल्क जो बेस है हमारे दूध का वो बहुत नरिशिंग और ग्राउंडिंग होता है आयुर्वेदा में। जो हल्दी है वो मेन इंग्रेडिएंट है हमारे दूध का और अपनी इम्यूनिटी को वो बूस्ट करता है। काली मिरी का पाउडर, काली मिर्च, काली मिर्च, फिर उसमें हम थोड़ा सा सिनेमन पाउडर, दालचीनी का पाउडर, और मैं सूंठ भी बोलती हूँ, ड्राई जिंजर पाउडर। ये तीन चीज पड़नी चाहिए, थोड़ी थोड़ी मात्रा में, ज्यादा नहीं। बिना ब्लैक पेपर पाउडर वो करक्यूमिन एब्जॉर्ब होगा ही नहीं। और सिनेमन और सूंठ पाउडर आपके डाइजेशन, ओवरऑल डाइजेशन के लिए। घी जो बहुत लोग भूल चुके हैं कि हमारा घी तो होना ही चाहिए, अगर वो नहीं है तो रेसिपी इनकम्प्लीट है।